संतुलित भोजन का सीधा कनेक्शन हमारी सेहत के साथ है। संतुलित भोजन से न सिर्फ बीमारियों से बचा जा सकता है, बल्कि बीमार होने के बाद रिकवरी भी जल्दी हो सकती है। क्रॉनिक और लाइफस्टाइल बीमारियों में अच्छी डाइट की भूमिका बढ़ जाती है। कुछ आम बीमारियों में डाइट क्या हो? खाद्य पदार्थों को नजरअंदाज करके और रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने वाले खाद्य पदार्थों का सेवन करके आप ज्यादा जल्दी ठीक हो सकते हैं और बीमारी के लक्षणों को काफी हद तक कम कर सकते हैं। आइए जानते हैं कि वे कौन से आहार हैं जिन्हें बीमार पड़ने पर कभी ना खाएं, नहीं तो तबीयत और भी ज्यादा बिगड़ सकती है। खांसी में ये ना खाएं। खांसी के रोग में ठंडे एवं कड़वे पदार्थ का सेवन ना करें। कोल्ड ड्रिंक, ठंडा पानी और दही के इस्तेमाल से बचें। फ्रिज में रखी चीजें, चॉकलेट ना खाएं। गर्म चीज खाकर ठंडा पानी ना पिएं। तली भुनी व खट्टी चीजें, सॉस, सिरका का सेवन ना करें। अपने खाने में लाल मिर्च का इस्तेमाल ना करें। मक्के की रोटी, चावल, चने, लोबिया को डाइट में शामिल ना करें। कोशिश करें कि खांसी को दूर करने के लिए इन बताए हुए खान-पान से दूर रहें, जिससे आपकी परेशानियां कम हो सकती हैं। खासकर काली खांसी में मासूम बच्चों को बहुत ही मुसीबत का सामना करना पड़ता है। इलाज से ज्यादा परहेज से आप अपने बच्चों को मुसीबत से दूर कर सकते हैं। सर्दी जुकाम ज्यादातर वायरल इन्फेक्शन की वजह से होता है, जो कि हवा के जरिए फैलता है। दरअसल जब हमारे शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता पर वायरस वार करती है, तभी सर्दी, जुकाम, सिर दर्द और बुखार जैसे लक्षण दिखाई देते हैं। बदलते मौसम में ऐसी समस्या ज्यादा होती है। जुकाम होने पर अपने खान-पान का विशेष ध्यान रखें। लाइट डाइट लें, साथ ही वह ताजा और गर्म हो, जिससे खांसी पर कंट्रोल किया जा सके।